तो हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का फिर से एक न्यू वीडियो में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो है हम फनी साउंड इफ़ेक्ट को हम कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, नो कॉपीराइट फ्री। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, जो अगर आप लोग कॉमेडी वीडियोस बनाते होंगे तो आप लोगों को जो है फ़नी इफ़ेक्ट जो लगाना होता है, फ़नी साउंड बैकग्राउंड म्यूजिक जो होता है, तो वो आप लोग जो है को फन मतलब कॉमेडी में लगाना पड़ता होगा। तो उसको हम जो है फ्री में कहाँ से डाउनलोड करेंगे, नो कॉपीराइट। तो फ्रेंड्स, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। को क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है एंड यहाँ पर आप लोगों को सर्च बार में टाइप कर देना है YT स्टूडियो एंड यहाँ पर आप लोगों को डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेना है। वो मेरा ऑलरेडी ऑन है एंड यहाँ पर आपको प्रेस कर देना है एंड यहाँ पर आपको पेज की झलक देखे पर ओके करना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर ओके कर देना है। तो ये आपका जो है डेस्कटॉप मोड में जो कि आपका चैनल जो है ओपन हो जाएगा। अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो आपका जो है डेस्कटॉप मोड में ऑन हो जाएगा एंड यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे लोगो दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आप लोगों को म्यूज़िक का जो लोगो है उस पर ओके कर देना है एंड यहाँ पर आप लोगों को साउंड इफेक्ट पे ओके करना है एंड यहाँ पर आप लोग जो है सर्च भी कर सकते हो, जो भी मतलब आपको फ़नी इफेक्ट चाहिए वो आप सर्च कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पर आप लोग को बहुत से इफ़ेक्ट दिख जाएंगे। तो आपको मतलब फ़नी इफेक्ट चाहिए तो आपको फ़नी साउंड इफेक्ट सर्च कर देना है। तो फ्रेंड्स, जो कि फ़नी हमने टाइप किया एंड यहाँ पर फ़नी से रिलेटेड बहुत सारे इफ़ेक्ट आ चुके हैं एंड यहाँ पर आप लोग जो है इसको प्ले कर देना है, जिस भी मतलब साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करना है एंड यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा ऑन एंड डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड, डाउनलोड हो गया हमारा जो कि। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि साउंड इफ़ेक्ट को हम जो है फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, धन्यवाद।